हेलो दोस्तों, मैं हूं कैलाश और मैं आज आपको देने वाला हूं एक ऐसे फीचर जिससे आपने टॉपिक में तो पढ़ ही लिया होगा लेटर्स में तो टाइटल में बना पढ़ लिया होगा कि अपने नाम का डीजे सॉन्ग कैसे बनाए। तो दोस्तों, मैंने बहुत ही कंपेयर करके ये फाइल ढूंढी है और मैं आपको पता होगा मैं कौन सी भी वीडियो फेक नहीं बनाता हूँ। तो फेक बनाने का लोगों का यह मकसद होता है कि देखिए मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि ये लोग फेक वीडियो बनाते हैं। मैं आपको बता देता हूँ थोड़ा सा। देखिएगा, ये लोग फेक वीडियो बना के आपको यूट्यूब में भेज देते हैं। तो ये देखते हैं कि हमें पैसे मिलेंगे। मेरा मकसद ये नहीं है मेरे को पैसे मिलेंगे, इसमें मेरा तो कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा है और इसमें आपका ही फ़ायदा हो रहा है। तो आपके लिए मैं विशेष वीडियो देता रहता हूँ। और ये देखिए, जैसे कि ये हु टू डाउनलोड एनी ऐप इन लेट्स द साउंड। तो ये फेक वीडियो आता है सारा। तो मैं आपको अच्छा वीडियो बताऊँगा दोस्तों। तो एक साउंड ऑफ टेस्ट के ऊपर मैंने वीडियो बनाया है। तो चलिए देने करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो दोस्तों, हम इस बात पे आते हैं और ये देखिए, हमें कौन सा भी गूगल ओपन कर देना है। आपके पास जो हो, मेरे पास ये वाला है गूगल, तो मैं क्रोम, तो मैं उसको ओपन कर देता हूँ। मैंने गूगल आईडी अपडेट रिस्टार्ट किया था ना, इसलिए हो रहा है। तो यहाँ पे लिख देंगे साउंड ऑफ टेस्ट। ये आ जाएगा साउंड ऑफ टेस्ट। आपको लिख देना है। अगर आपको नहीं लिखना है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से कर दीजिएगा। और ये सेकंड नंबर पे आ जाएगा साउंड ऑफ टेस्ट HTTPS, ये वाला आ जाएगा। तो इस पर आप .com पे क्लिक करके, और ये क्रोम, आप दोनों में से कौन सा ब्राउज़र खोल लीजिए। मैं क्रोम खोल देता हूँ। मैंने गूगल खोला था पहले, अब गूगल क्रोम है। क्रोम भी अच्छा है, क्रोम से खुलेगा। हाँ तो दोस्तों, ये आप ऐसे, मैंने वीडियो को शुरू कर दिया था, कोई आ गए थे। तो ये आप ऐसे करते ही ऐसे वेबसाइट डालोगे तो आपके सामने ये आ जाएगा। जैसे कि ये सा आ जाएगा, टेक्स्ट लिख सका है। तो आपने अपने आपको डीजे सॉन्ग का एक वो मिक्सर डाउनलोड करना पड़ेगा। मैं आपको बाद में करके दिखाऊंगा। तो लिख देते हैं कैलाश। मेरा नाम कैलाश है, हमें आपको बताना भूल है कैलाश जरिया। लाइक कर दीजिएगा दोस्तों। आप कमेंट करेंगे तो मैं सारी वीडियो आपको भेजूंगा, ठीक है। आप जो कमेंट करेंगे, गुड वीडियो, ये वाली वीडियो बनाओ भाई, तो मैं सारी वीडियो बना के आपको भेज दूंगा। वो सब मैं इंग्लिश में रखता हूँ और इसमें सबमिट कर देता हूँ। ये हो रहा है, अब होगा, ये हो गया है। तो ये देखिए, रिफिल ये वाला हो जाएगा। ऐसा आपके सामने नीचे ऑप्शन आएगा। ये देखिए कैलाश डीजे। तो इसको प्ले और डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसको अप्लाई करता हूँ। कैलाश जटिया डीजे। हाँ, ये तो मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ उससे पहला। तो ये 2 बार डाउनलोड हो गया मेरा, कोई बात नहीं। तो अब चलते हैं। ये काम हो जाने के बाद दोस्तों फिर आपको जाना है अपने प्ले स्टोर में जाना है। और जाते ही यहाँ पे आपको एक लिंक सर्च कर देना है। उसका वो आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे रखूँगा, जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये वाला लिंक है। तो दोस्तों, मेरे पास अभी इतनी स्टोरेज नहीं है, मेरे बहुत ही ज़्यादा फुल हो गई है। तो मैं अब उसको डाउनलोड नहीं कर सकता हूँ। वो 32 MB का आपको मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा उसके, तो आप जाके उसको डाउनलोड कर लीजिएगा सभी दोस्तों। तो वहाँ से आप उसके आपको आता होगा आगे। तो
तो आप उससे कर लीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब। आपका दिन शुभ जाए। अगला वीडियो को आप कमेंट करेंगे अभी देख के ही, तो मैं आपको उस समय ही वीडियो भेज दूँगा। मैं अर्जेंटली वीडियो भेजता रहता हूँ।